रिज़ल्ट चेक करवा दिया मैंने आपको माशाल्लाह। और आज जो हमने जिस चीज़ की मेडिसिन डाली है ना वो भी आपको बताता चलूँ। शदीद गर्मी है, शदीद गर्मी में किस बीमारी का अटैक हो सकता है, पेशगी मेडिसिन डालेंगे, वक्त से पहले इलाज करने की कोशिश करेंगे और फलाक को ना बीमारियों से महफूज करने की कोशिश करेंगे। और कोशिश करेंगे कि इनको कुरैज़ा जैसी बीमारी से बचाया जा सके, नज़ला ज़ुकाम और रेशे से बचाया जा सके। किस तरह ये हल है हमारे पास और किस तरह हमने ये करना है ये बता दूंगा आपको। एक ही मेडिसिन देनी है, कोई इसमें ज़्यादा मेडिसिन नहीं देनी, क्योंकि बर्ड जो है ना माशाल्लाह चिक्स बिल्कुल सही और एक्टिव है। मगर कल शाम को जब मैं फलाक के अंदर आया था ना, अलामात बता देता हूँ। एक दो चिक्स ऐसे थे जैसे उनको ना सांस लेने में ना ज़ोर लगा रहे थे। एक होता है ना मुंह उठाकर सांस लंबे लंबे लेना, वो वाली अलामत नहीं थी, मगर सांस लेने में ना उनको दुश्वारी हो रही थी। इनके भी ज़ोर लग रहा था, जान उनकी इनके भी महसूस होता था जैसे अंदर से खड़र खड़र की आवाज़ें आ रही हों। तो ऐसे काम के लिए जो है ना हमारे पास बेस्ट सिरप है, एक ही सस्ता सा सिरप है, 100 रुपये की रेंज में आ जाता है, कोई महंगा नहीं है, मेडिकल स्टोर की प्रोडक्ट है। तो मैं आपको दिखा दूं कौन सा सिरप हमने इस्तेमाल करवाना है, ये आपको दिखा देता हूं। ये हम इस्तेमाल करवाएंगे पल्मोनोल सिरप। पल्मोनोल सिरप इस्तेमाल करवाएंगे। 35 लीटर पानी हमारा इस्तेमाल होना है। 35 लीटर पानी में ना हमने 12 घंटे के लिए डोज रखनी है। ये 35 लीटर पानी के लिए 35 ml इस्तेमाल करवाएंगे। 35 ml जो है ना, जब तक ये पानी 12 से 14 घंटे के लिए हमने ये रखना है। जब ये पानी ख़त्म होगा इंशाल्लाह इनमें जो ज़ोर लगाकर सांस लेने वाला मसला है ना, जो इनके फेफड़ों में जैसे मुश्किल होती है सांस बाहर निकालने में, उसको आसानी करेगा। और इनके फेफड़ों में जो रेशा बन रहा है ना या कुरैज़ा जैसी शिकायत बनने की कोशिश कर रही है, उसको ये ख़त्म कर देगा। क्योंकि अगर फेफड़े इनके साफ़ रहेंगे तो बीमारियाँ इनके नज़दीक नहीं आएंगी और सांस वाला मसला भी कभी भी नहीं बनेगा। फेफड़ों का हमने इलाज करना है और फेफड़ों की ही मेडिसिन है ये। फेफड़ों में जो रेशा गंद बला होगा ना उसको निकाल कर ये बाहर फेंक देगा। पल्मोनोल बहुत अच्छा सिरप है, इंसानी सिरप है, छोटे बच्चों को ये दिया जाता है। ज़बरदस्त टॉनिक है, हम इसका इस्तेमाल ना वक्तन फ़वक्तन करते रहते हैं और इसका रिज़ल्ट बहुत शानदार आता है। आपको इन बर्ड्स की सबकी एक्टिविटी नज़र आ रही है माशाल्लाह। 4 से 5 दिन हो गए हैं, कोई मोर्टेलिटी नहीं है, ज़ीरो मोर्टेलिटी पे हमारा फ्लाग चल रहा है और एक्टिव है सारे के सारे चिक्स। और कोशिश हम इसी में है कि लगे हुए कि मोर्टेलिटी से बचा जा सके, अपने फ्लाग को बेहतर तरीके से पाला जा सके और कोशिश की जाए कि किसी भी तरह के नुकसान से ना बचा जा सके। कोशिश हर फार्मर की यही होती है, किसी भी तरह से नुकसान से बचना चाहिए। क्योंकि गर्मी और हीट है, गर्मी और हीट में ना आप जो भी कर लें मगर आपके बर्ड हमेशा ढीले रह सकते हैं, खाने पीने में कोताही कर सकते हैं और रेशे की बीमारी जो है ना इनको पकड़े रखती है। तो ये चीज़ जो है ना पल्मोनोल सिर्फ इस चीज़ से इनको निजात दिला देगा। इनके अंदरूनी फेफड़ों वाले इन्फेक्शन जो भी होगा ना उसको सही कर देगा। पल्मोनोल सिरप बहुत अच्छा है, इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है। तो फ्लाग भी मैंने आपको दिखा दिया माशाल्लाह, फ्लाग भी हमारा ज़बरदस्त है, बेहतरीन, यानी कि भी चिक्स जा रहे हैं हमारे। और इनका जो है ना अभी तैयारी में भी यानी कि भी 2 माह समझ लें हो गए हैं, 1 दिन रह गया 2 माह के। 2 माह की उम्र में पहुंचने में ये 16 तारीख को ये 2 माह के हो जाएंगे। शायद वीडियो जिस दिन अपलोड करूँगा ये 16 तारीख को ना 2 माह इनकी उम्र हो जाएगी माशाल्लाह। पट्टियाँ हमारी हैं जो अब ना नवाज़ें नज़र आने शुरू हो गई हैं कि कौन सा मुर्गा है और कौन सी पट्टी है। तो ये सारा फ्राग आपको दिखा रहे हैं माशाल्लाह। एक्टिव और सेहतमंद हो गया है, गोल्डन मिश्री ब्रीड है हमारे पास। आज जो है ना बादल आए हुए हैं, बादल वाले मौसम में आपने ध्यान रखना है, कोशिश करनी है कि इनको कोई भी जो है ना फेफड़ों वाला सिरप दें। फेफड़ों वाला सिरप यानी कि भी इनको नज़ला ज़ुकाम से बचाएगा और इनके फेफड़ों का इलाज करेगा। ये मौसम जैसे ही अपसेट होता है, शदीद गर्मी हो तभी आप पल्मोनोल का इस्तेमाल कर लिया करें, और अगर मौसम ठंडा हो जाए तब भी इस्तेमाल कर लिया करें, ताकि रेशा इनके ना फेफड़ों में जमने ना पाए और बर्ड को ना सकी कर रखे और एक्टिव रखने में किरदार अदा करें। गोल्डन मिश्री ब्रीड है हमारे पास, आपको दिखा रहे हैं माशाल्लाह इनकी एक्टिविटी। और
जो है ना सारा कुछ साथ साथ लेकर चलने की कोशिश कर रहे हैं आपको। ठीक है दोस्तों, गाँव में याद रखिएगा जी, आपका भाई प्रॉपर बताने की कोशिश कर रहा है आपको और साथ साथ ले के चलने की कोशिश कर रहा है। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।